जैसे जैसे इंसान जंगल काटता जा रहा है, वैसे वैसे जानवर इंसानों एक इलाके में आते जा रहे हैं। साउथ चाइना से सामने आए एक मामले में महिला ने अपने घर के गंदे कपड़े धोने के लिए जब वॉशिंग मशीन खोला तो हैरान रह गई। मशीन के अंदर 26 किलो वजनी सांप छिपा बैठा था। चीन के चाओजोई प्रांत के बेहटी गांव में रहने वाली मिस झांग नाम की महिला के होश तब उड़ गए जब उसने कपड़े धोने के लिए वॉशिंग मशीन खोला। जैसे ही उसने मशीन का ढक्कन उठाया, उसने देखा कि मशीन के बिल्कुल बीच में कोई चीज मौजूद है। पहले तो उस लगा कि वो मात्र बेड शीट है, लेकिन जब वो हिलने लगा तो महिला डर गई। बाद में उसने देखा कि अंदर एक सांप बैठा हुआ है। महिला ने तुरंत लोकल एनिमल रेस्क्यू सेंटर में कॉल लगाया। उन्होंने बताया कि ये सांप बोआ कंस्ट्रिक्टर है, जिसे चीनी कानून के तहत प्रोटेक्शन कैटेगरी में रखा गया है। सांप को बोरे में भरकर ले जाया गया